अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, अगर आपके पौधों को लीफ कर्ल का मसला है, यानी आपके पौधों के जो पत्ते हैं वो मुड़ रहे हैं या उनकी नशोनुमा रुकी हुई है या उनको फूल लगते हैं गिर जाते हैं, फल नहीं लगता, फल के अंदर चेंज नहीं होते वो तो इसका इलाज क्या है, इसका कौन सा तरीका जो बेस्ट है वो हम आपको आज की वीडियो में बता रहे हैं। अगर आप ये तफसीली वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारी आज की वीडियो देखिए और अपने मसले को हल कीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।